पाणीपाग विभागर बड़ सूचना राज्य में जारी रही कालबैशाखी सांगक ग्रीष्म प्रभाव 45 डिग्री टपिलाणी राज्यर तापमात्रा झारसुगुड़ा 45 डिग्री रेकर्ड कर पाणीपाग केन्द्र गुड़गुड़ी सांगक ग्रीष्म प्रभाव जारी रही जाए एभली स्थिति लगी रहा नहीं सूचना रखिला विभाग समस्त खरा दायु सतर्क रहा विभाग परामर्श जारी है एपटे 24 घंटे झारसुगुड़ा संबलपुर नयागढ़ और बलांगीर की सतर्क रहा कहुई ऑरेंज वार्निंग नहीं चेतावनी रखी विभाग आसंता 22 समस्त जिला मान भयंकर ग्रीष्म प्रभाव सांगक हिट वेव्र चेतावनी रही तेज पश्चिम ओडिशा रे रही निश्चय सतर्क हो रही था विभाग परामर्श दिजाई एपटे आगामी 24 घंटार अनेक स्थान में रात्रि गुड़गुड़ी देखा मिल बलांगीर और सोनपुर जिले में उष्ण राति नहीं सतर्क कर पाणीपाग विभाग तारीख में समस्त जिला मान उषुम राति देखा मिल पाणीपाग विभाग जारी सूचना कहूँ भद्रक जाजपुर केन्द्रापड़ा अनुगुल बौद्ध सोनपुर बरगड़ और सुंदरगढ़ जिला को हिट वेव्र चेतावनी रखी आसंता 22 समस्त जिला मान भीषण गुड़गुड़ी सांगक ग्रीष्म प्रभाव देखा मिल 45 डिग्री छुई पारे समस्त सहर तापमात्रा एभली किसी पूर्वानुमान करछंती पाणीपाग विज्ञानी उपकूल प्राय अंचल को गुड़गुड़ीर संभावना गुड़गुड़ी नहीं येलो वार्निंग देछि विभाग सर्वाधिक गुड़गुड़ी नहीं बालेश्वर मयूरभंज केउझर ढेंकानाल कटक सह खुर्धा पुरी गंजाम गजपति मालकानगिरी और नौगढ़ जिला पाणीपाग विभाग येलो वार्निंग दिजाई समस्त जिला मान गुड़गुड़ी सांगक ताती वृद्धि पाइब 40 ରୁ 42 डिग्री मध्य रहीपे समस्त सहर तापमात्रा स्थिति आगामी 25 तारीख पर्यंत राज्य में जारी रपटे पाणीपाग विभाग मिली सूचना अनुसार आज 7टी जिले में 44 डिग्री छुई राज्यर तापमात्रा और आसंता काली स्थिति लगी रही 25 तारीख पर्यंत राज्य में भीषण गुड़गुड़ी सांगक ग्रीष्म ताती जारी रपराह राज्यर अनेक स्थान में बिजुली घड़घड़ी सह वर्षा वज्रपात लगी आज केउझर मयूरभंज बालेश्वर भद्रक जाजपुर केन्द्रापड़ा जगतसिंहपुर कटक खुर्धा पुरी नयागढ़ गंजाम गजपति रायगड़ा सह कोरापुट मालकानगिरी नवरंगपुर और नुआपड़ा जिला को पाणीपाग विभाग येलो वार्निंग दिजाई एसबू जिले में बिजुली घड़घड़ी वज्रपात लगी घूर्णिझड़ देखा मिल 30 ରୁ 40 किलोमीटर बेगर पवन बहिबा सह मालकानगिरी कोरापुट नवरंगपुर रायगड़ा और गजपति जिले में 40 ରୁ 50 किलोमीटर बेगर घूर्णिझड़ पवन देखा मिले पाणीपाग विभाग सतर्क सूचना कहुई 22 ରୁ 23 तारीख मध्य राज्य में आहरी भीषण हो कालबैशाखी ग्रीष्म प्रभाव सांगक अपराह कालबैशाखी झड़ देखा मिल अधिक वर्षा वज्रपात और घूर्णिझड़ नहीं बालेश्वर भद्रक केन्द्रापड़ा जगतसिंहपुर जाजपुर कटक जिला को सतर्क कराइला पाणीपाग विभाग 22 ରୁ 23 तारीख मध्य समस्त जिला मान भयंकर कालबैशाखी देखा मिल घूर्णिझड़ जारी रही 50 किलोमीटर बेगर झटका पवन देखा मिल केउझर मयूरभंज पुरी नयागढ़ खुर्धा सह गंजाम गजपति रायगड़ा कोरापुट मालकानगिरी जिला को येलो वार्निंग दिजाई बिजुली घड़घड़ी वज्रपात जारी रही पाणीपाग केन्द्र सूचना दी।